गुवाहाटी असम। दिन नंबर 8 और काफी एक्शन अलग अलग स्पर्धाओं में देखने को मिला। कुछ देर पहले हम एक्शन पे नजर डाले थे स्विमिंग पूल के, लेकिन अब बात करते हैं शूटिंग की, जहां पे 50 मीटर राइफल बॉयज अंडर 21 कैटेगरी में पंजाब के नीरज ने गोल्ड मेडल जीता। एक बड़ा करीबी कॉन्टेस्ट था नीरज और सरताज के बीच, दोनों ही पंजाब से। नीरज ने 453.3 पॉइंट्स शूट किए, जबकि सरताज जो थे 452.3 उन्होंने शूट किया, यानी केवल सिल्वर मेडल ले पाए। ब्रॉन्ज गया नीतीश कुमार के नाम, हरियाणा के शूटर, और गोल्ड नीरज ने जो जीता। अच्छा प्रदर्शन उनके द्वारा। होशियारपुर पंजाब से है नीरज, इंडियन नेवी में काम करते हैं।